नमस्कार साथियों, यूपीटीपीएससी जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग चल रही है और उससे संबंधित फाइनल कट ऑफ के बारे में आप लोगों के बहुत से कन्फ्यूज़न है। उस सभी कन्फ्यूज़न को हम आज दूर करने का प्रयास करेंगे और मेरा मानना है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई कन्फ्यूज़न नहीं रह जाएगा। तो बिना देर के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कट ऑफ पे अगर पुरानी नज़र डालें हैं 2016 की कट ऑफ देख लेते हैं। पहले ये देखिए 2016 की कट ऑफ है। इसमें यूएन की जो कट ऑफ गई है, अब यहाँ पे टोटल 5277 पद थे, 4963 सेलेक्ट किए गए हैं, बाकी हटा दिए गए। ठीक है, बाकी पद बैकलॉग के रूप में आए थे 2017 में, उनके बारे में हम अभी कट ऑफ इसकी भी देखेंगे। अनारक्षित की बात करें तो 68.5 गई थी। अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो 44.5 गई थी। एससी की अगर बात करें 46.5 गई थी और अनुसूचित जनजाति की बात करें अगर 38.5 गई थी। ये फाइनल कट ऑफ है और इससे कम जो है वो 30 के आसपास रिटर्न में गई थी, तो उसके लिए हम यहाँ पे नहीं बताएंगे, उस सेपरेट आपको अगर ज़रूरत होगी तो हम बता देंगे। फ़िलहाल यहाँ हम मेंस को लेकर चल रहे हैं। और यहाँ पे जो सिलेबस अगर देखा जाए तो सिलेबस आपको दिखा देते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो सिलेबस स्क्रीन पे दिख रहा है। रिटन एग्ज़ाम 40 मार्क्स का था, इंटरव्यू 25 मार्क्स का, बाकी सेम थे। एजुकेशनल और स्किल्ड प्लेयर्स के लिए सेम थे 35 मार्क्स का। और जो 65 मार्क्स का ये खेल था, इसको दोनों इंटरव्यू को ऐड कर दिया गया है रिटन में, और यहाँ 80 क्वेश्चन की जगह पे 130 क्वेश्चन देखने को मिले हैं और 65 मार्क्स के लिए यहाँ पे एग्ज़ाम हुआ था। और आपको बता दें यहाँ पे एक जो चेंजेस और हुई थी, यहाँ पे 2028 वैकेंसी में माइनस मार्किंग नहीं थी। ठीक है, और यहाँ पे जो माइनस मार्किंग 1/4 की देखने को मिली है। ठीक है, तो ये थोड़ी इसी वजह से थोड़ा कट ऑफ नीचे जा रही है, बाकी कोई बात नहीं है। वैसे कट ऑफ तो यहाँ पे हाई जाती है। ये कट ऑफ इसी वजह से जा रही है क्योंकि इंटरव्यू समाप्त है और माइनस मार्किंग यहाँ पे देखने को मिली है, इसलिए कट ऑफ यहाँ पे कम देखने को मिल रही है। तो आइए वीडियो आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं आगे क्या क्या है। ये देख लीजिए स्क्रीनशॉट जो है, ये 2017 की वैकेंसी का है जो बैकलॉग के रूप में निकली थी और 2016 के जो पद खाली रह गए थे उनसे संबंधित था। यहाँ पे कट ऑफ देखिए ज़्यादा हाई चली गई है। एससी की 71 चली गई है, ओबीसी की 78 चली गई थी और एसटी की 62। और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी असरत की बात करें तो 75.5, विकलांगजन 67 और भूतपूर्व सैनिक 75 और महिला की 77 यहाँ पे गई थी। और देख सकते हैं कि महिलाओं की जो है ओबीसी के बराबर लगभग है या ओबीसी से ज़्यादा हो जा रही है। जनरल से भी ज़्यादा महिलाओं की कट ऑफ हो रही है, तो थोड़ा महिलाएं ज़्यादा जागरूक हैं, इसलिए उनकी कट ऑफ बढ़ रही है। अब देख लेते हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे जब इतने कम पद थे तब 78 गई थी ओबीसी की। ठीक है, इतने कब 115 पद थे, बैकलॉग पद थे, अब 78 गई थी और माइनस मार्किंग नहीं थी। ठीक है, इस हिसाब से अब हम 2019 की जो कट ऑफ है उसको डिस्कस करते हैं। ये आप देख पा रहे होंगे 2019 की जो कट ऑफ है, थोड़ा जूम कर देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप, अनारक्षित की जो गई है 42.23 गई है, अनुसूचित जाति की 40.83 गई है, अनुसूचित जनजाति की 33.61 गई है, अन्य पिछड़ा वर्ग की 42.23, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए 42.23। तो ये जो कट ऑफ है तीनों की, दो की ये सेम है, देखने को मिल जाएगी। ओबीसी और जनरल और ईडब्ल्यूएस की सेम है। ज़्यादातर ये प्रीलिम एग्जामिनेशन मतलब कि रिटन एग्ज़ाम में उसके बाद जो कट ऑफ आती है इसमें तीनों का सेम ही रहता है। उसके बाद जब फाइनल कट ऑफ आएगी उसमें कम हो जाएंगे इनके मार्क्स, और मतलब कम मेरिट पे भी बन जाएगा इनका। अब स्वतंत्रता संग्राम सेनानी की अगर बात करें आश्रितों की तो यहाँ 40.49, भूतपूर्व सैनिकों की बात करें 31.19 और विकलांगजन की बात करें तो 39.40, महिला की बात करें अगर 43.45 सबसे हाईएस्ट कट ऑफ गई है
तो इस महिलाओं की अगर बात करें तो महिलाओं में जो देखने को मिल रहा है, इनको कैटेगरी वाइज ना चुन के इनको केवल महिला कैटेगरी में ही सम्मिलित करते हुए इनको दिया जा रहा है आरक्षण का फ़ायदा, ना कि इस किसी कैटेगरी में इनको फ़ायदा मिल रहा है। केवल फीमेल वाला कैटेगरी का इनको फ़ायदा मिल रहा है। किसी भी कैटेगरी की हों, आप ओबीसी की हों, एससी की हों, एसटी की, सबको सेम कट ऑफ जा रही है। तो इसलिए महिलाओं की जो दिक्कत हो रही है एससी एसटी की महिलाओं के साथ, वो ये हो रही है कि उनकी कट ऑफ ज़्यादा जा रही है, क्योंकि महिला ओबीसी और अन्य पिछड़ा वर्ग और ईडब्ल्यूएस अनारक्षित की ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं, तो उनकी कट ऑफ हाई होगी, आपको ज़्यादा जानकारी होगी इसके बारे में। तो ये एससी एसटी की महिलाओं के लिए थोड़ा नाइंसाफ़ी वाला काम हो जाएगा, मगर क्या कर सकते हैं, अब आयोग का काम है, चलता रहेगा। अब हम अपनी कट ऑफ के बारे में डिस्कस करते हैं, एक्चुअल में कट ऑफ कितनी जाने वाली है। जैसा कि हमने अनुमान बताया था 41 से 42 कट ऑफ जाएगी ओबीसी जनरल की, और जो कट ऑफ का वीडियो मैंने बताया था लगभग उतनी ही गई, थोड़ा 0.23 नंबर ज़्यादा चली गई है। तो इतना तो चलता ही रहता है। एग्जैक्ट कट ऑफ हम नहीं बता सकते क्योंकि हमने रिजल्ट नहीं बनाया है, मगर यहाँ पे जो कट ऑफ हम एक्सपेक्टेड बताने वाले हैं, बहुत ही सर्वे करने के आधार पे बनाया गया है। और इसमें हम बता दें, यहाँ पे जो हमने सर्वे चलाया था उसमें एक जो सर्वे था वो था एजुकेशनल जो मार्क्स थे उससे संबंधित। तो उसमें जो सबसे ज़्यादा मार्क्स वाले स्टूडेंट मिले हैं, 28 नंबर वाले स्टूडेंट ज़्यादा मिले हैं, और उससे कम मिले हैं 30 वाले नंबर, फिर उसके बाद 25, फिर 23। ठीक है, ये जो है मिले हुए हैं नंबर। और मैं आपको बता दूं कि इसमें 50% अभी लड़के फेल हो जा रहे हैं। 14,000 लड़कों को यहाँ पे पास आउट किया गया है। 6,500 से 7,000 यहाँ पे लड़के को बुलाया जाएगा, सॉरी इनकी रिज़ल्ट आएगा, ये पास आउट हुए। ठीक है, इनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह के लिए सब देखा जाएगा, आगे के क्या फॉर्मेलिटी होती है। अब जो जिन लोगों के नंबर 28 से कम हैं या 30-28 के बीच में, वो अपने आप को सेफ जोन में रखें। अगर आपके मार्क्स इसमें हैं, मतलब आप टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई हैं और टाइपिंग आपने निकाल लिया है, तो आप सेफ़ हैं, 100% सेफ़ हैं, आपको कोई फेल नहीं कर सकता है। और मैं आपको बता दूं कि कट ऑफ जो मैं बताने जा रहा हूँ इससे ज़्यादा जाने के चांसेस ना के बराबर हैं, मगर अब कहा नहीं जा सकता, बढ़ भी सकते हैं। मगर जो मेरा अनुमान है, पुरानी हमने आपको अभी कट ऑफ बताई पुरानी, उसके आधार पे मैं बता रहा हूँ। जो अनुमान है वो अनारक्षित की अगर बात करें तो 28 + 42 यहाँ पे कितने मार्क्स हो रहे हैं, 70 मार्क्स। यहाँ पे अगर आपके 70+ हैं तो आप सेफ जोन में हैं और आप पास हो सकते हैं, बस आपकी टाइपिंग निकल जानी चाहिए। और अनुसूचित जाति की अगर बात करें तो इनकी बात अगर करते हैं तो 68 से 69 के आसपास यहाँ पे कट ऑफ रहेगी। अनुसूचित जनजाति की अगर बात करें तो 3361 है, मगर यहाँ पे इनकी जो कट ऑफ जाने वाली है ये 53.61 के आसपास रहने की उम्मीद है। अन्य पिछड़ा वर्ग की अगर बात करें तो इनकी कट ऑफ जो अनारक्षित की है उससे 1 नंबर लगभग कम रह सकती है, 1 आध नंबर कम रह सकती है। ठीक है, जैसा कि 69 के आसपास, 68-69 के आसपास रह सकती है इनकी भी। और अगर यहाँ पे देखें और एससी की कट ऑफ इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो एससी की कट ऑफ तो 65-66 भी जा सकती है अगर मेरिट सही बन गई तो, क्योंकि एससी के स्टूडेंट ज़्यादा क्वालिफाई नहीं हो पा रहे हैं टाइपिंग टेस्ट में। अन्य पिछड़ा वर्ग की बात हो गई, उसके बाद ईडब्ल्यूएस की हम बात कर लेते हैं। ईडब्ल्यूएस की अगर बात करें तो यहाँ पे कट ऑफ की 42.23 है, प्लस इसमें अगर जो 28 अंक जोड़ दिए जाएं तो यहाँ पे 70 से कम 69 के आसपास यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिल जाएगी। ठीक है, मतलब कि
यहाँ पहले ऊपर नंबर पे होगा अनारक्षित, जिसकी 70 से 71 के आसपास होगी। उसके बाद आता है EWS, इनकी कट ऑफ होने वाली है 69 से 70। और उसके बाद OBC आता है, OBC की कट ऑफ उनकी 68 से 69 के आसपास होगी। उसके बाद अगर बात करें तो SC आती है, SC की बात 65 से 66 हो जाएगा। ST की बात अगर करें तो ST की कट ऑफ 53 के आसपास यहाँ पे रहने की उम्मीद है। और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों की अगर बात करें तो 40.49 यहाँ पे गई है कट ऑफ, मगर इनकी जो फाइनल कट ऑफ होने वाली है 65.69 के आसपास रहने की उम्मीद है। और भूतपूर्व सैनिकों की अगर बात करें तो भूतपूर्व सैनिकों की कट ऑफ 31 + 25 अगर जोड़ दें तो 56 से आसपास कट ऑफ रहेगी। 1-2 नंबर इधर उधर हो सकता है, मैं बार बार कह रहा हूँ एग्जैक्ट कट ऑफ नहीं है, मगर इतनी हो सकती है। विकलांगजन की बात अगर करें 39.40 है, तो यहाँ पे अगर 25 अंक जोड़ दिए जाएँ तो यहाँ पे 64-65 के आसपास अंक देखने को मिल जाएंगे इनके भी। अब इसके बाद महिलाओं की अगर बात करें तो महिलाएं तो बाजी मार रही हैं, महिलाओं के कट ऑफ 71 के आसपास रहेगी। ठीक है, 71 के आसपास महिलाओं की कट ऑफ रहेगी। ये कट ऑफ जो आयोग की कट ऑफ आएगी उससे भिन्न हो सकती है, मगर 1-2 नंबर का इधर उधर हो सकता है। मैंने ये कट ऑफ आपके लिए विभिन्न यूट्यूब चैनल्स और वेबसाइट का सहारा लेकर एनालिसिस करने के बाद ही बताया है। तो इसके बाद भी अगर आपका कोई क्वेश्चन या क्वेरी रह जाती है तो हमें कमेंट करें, हम आपके कमेंट का रिप्लाई अवश्य करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। टाइपिंग के लिए आप मेहनत करते रहिए। धन्यवाद।